رمضان أهلا مرحبا رمضان الذكر فيك يطيب रमजान की आमद मरहबा कुरान की आमद मरहबा। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक ठाक। एक दफ़ा से फिर मेरी तरफ से आप सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक हो। ये हमारे पास ट्यूसडे की नाइट है, तो इस वक्त तक ये था कि हम कश में ही थे कि पता नहीं कल रोज़ा होगा या नहीं। अभी तक मस्जिद वालों की तरफ से कोई अपडेट नहीं आई थी, बस हम वेट कर रहे थे कि पता चले। तो फिर काफ़ी लेट ही पता चला था। मेरा ये ख्याल था कि कल वेडनेसडे को रोज़ा हो जाएगा, लेकिन फिर लेट नाइट ही पता चला कि अब रोज़ा जो है थर्सडे का होगा और सॉरी वेडनेसडे नाइट को तरावी होगी। तो मेरा ये रोज़ वाला काम रहता था, फिर अल्लाह ने मुझे काफ़ी टाइम दिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये ख़त्म किया। What's the card number? खोलो। It didn't give me my sauces. फिर मैंने और ईशान ने मिलके ये काम ख़त्म किया और सारे वेट कर रहे थे कि पता चले और तरावी के लिए जाएं, और फिर ऑलमोस्ट 9:30 के करीब हमें पता चला। तो फिर काफ़ी टाइम हो गया, तो बच्चों ने बोला कि हमने मैरी ब्राउन खाना है, फिर हमने ये ऑर्डर किया और ये घर में ही आ गया। और फिर नेक्स्ट डे का आपको दिखाती हूँ। रात को तरावी भी थी और दिन को ये है कि फिर स्नो स्टॉर्म भी आ गया था। आपको वो भी दिखाती हूँ, आपको सारी अपनी सहरी और अफ्तारी वो भी दिखाती हूँ, तो इसलिए व्लॉग को एंड तक देखें। थोड़ी स्काई की तरफ करो। ये I know. अच्छा, ये उस दिन का वेदर है जब हमने रात को तरावी पढ़नी थी और सुबह रोज़ा रखना था। तो अभी मैं बच्चों को स्कूल से पिक करके आई हूँ। येलो वार्निंग तो रात से ही आ रही थी, लेकिन सुबह वेदर सही था। फिर जब मैंने दिन को ये वेदर देखा तो मैं बच्चों को जल्दी स्कूल से पिक करके ले आई। मैंने कहा ये ना हो कि फिर रोड कंडीशन ऐसी हो जाए कि बच्चों को पिक करना मुश्किल हो जाए। तो अहमद जो मेरा बड़ा बेटा है उसको मैंने कॉल की कि आप ऊबर लेके आ जाओ, क्योंकि वो हाई स्कूल में जाता है और उस तरफ फिर मैं गई नहीं, क्योंकि ये थी फ्रीजिंग रेन और फिर फ्रीजिंग रेन में ये है कि रोड कंडीशन इतनी अच्छी नहीं रहती। तो बस स्कूल से हम आए। अच्छा, जैसे मैं बच्चों को स्कूल से लेके आई तो साथ ही मैंने ड्राइववे क्लीन कर दिया, क्योंकि जब स्नो हो रही होती है ना उस वक्त क्लीन करना ये इजी होती है। बाद में जैसे जैसे टेम्परेचर हाई होता है तो ये फिर सख्त होना शुरू हो जाती है। तो ये थी भी फ्रीजिंग रेन, तो इसलिए मैंने साथ ही क्लीन कर दी। उसके बाद रात को मैंने इशाल को साथ लगाया थोड़ा बहुत काम करने के लिए, क्योंकि सहरी में इतना टाइम नहीं होता। और अभी हम आए हैं अहमद को ड्रॉप करने के लिए मस्जिद। मैंने कहा हम भी मस्जिद चलते हैं, उधर जाके तरावी पढ़ते हैं, लेकिन अभी रोड कंडीशन इतनी बैड थी और स्नो वगैरह इन्होंने क्लीन की नहीं थी। और ये देखे जैसे स्नो हुई है साथ साथ ऐसे फ्रीज होती जा रही थी। तो फिर इसके बाद ये है कि अहमद को मैंने ड्रॉप कर दिया और मैं और छोटे बच्चे घर वापस चले गए। मैंने कहा वैसे ही रोड भी क्लीन नहीं है और मस्जिद का जो ड्राइव है वो भी क्लीन नहीं है। तो इससे बेहतर है कि फिर हम जाके घर में पढ़ लेते हैं। और ये देखे लाइन, आप देखे किधर से लाइन शुरू हुई है और किधर तक लाइन थी। और अहमद को भी मैंने ये है कि साइड वॉक पे ही ड्रॉप किया था, अगर मैं अंदर जाती तो बहुत ज़्यादा उसकी नमाज लेट हो जानी थी। तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह इन कंट्रीज में अल्लाह की बड़ी नेमत है।
कौन सी वाली? ओ मुझे नहीं इधर ही कहीं होगा। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह अब है इफ्तारी का टाइम, तो मैं बना रही हूँ चिकन टिक्का। इसके लिए मैंने रेड चिलीज़, क्रश चिलीज़, अजवाइन, सूखा धनिया, नमक और इसके अलावा ये है कि इसमें तंदूरी मसाला डालूँगी। तो मेरी ये आदत है कि मैं बच्चों से रमज़ान में सहरी और इफ्तारी का पहले से ही पूछ लेती हूँ कि आज इन्होंने क्या खाना है, और इसमें थोड़ी-सी योगर्ट डालूँगी और जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालूँगी और ये तंदूरी मसाला थोड़ा-सा कलर के लिए ये भी डाल लूँगी। और बहुत ज़्यादा स्पाइसेस वाली चीज़ें जो है मैं इफ्तारी में नहीं बनाती, क्योंकि फिर बाद में तरावी वगैरह भी होती है तो फिर मुश्किल हो जाता है। और लेमन डालूँगी और इसके बाद इसको साइड पे कर दूँगी, क्योंकि जितनी अच्छी मैरिनेशन की हो ना पहले, तो इतना अच्छा फिर ये है कि इसका टेस्ट बनता है। तो सहरी में भी मैंने बच्चों से रात को ही पूछ लिया था, इसलिए मैंने उनके लिए पराठे वगैरह बनाए नहीं, क्योंकि वो शौक से अब पराठे खाते नहीं हैं, छोड़ देते हैं। छोटे थे तो मैंने इनको बड़े पराठे और चूरियाँ खिलाई हैं, लेकिन अब जैसे-जैसे बड़े हो रहे हैं, ज़ाहिर है फिर बच्चों की अपनी एक चॉइस हो जाती है, अपनी राय हो जाती है। तो बस सहरी उनको दी और ये मैंने पास में तुख मलंगा वो भी सोक करके रख दिया है, आलमंड भी सोक किए हुए हैं, और थोड़े से साथ में मैं राइस बनाऊँगी, दही बल्ले बनाऊँगी, और इसके अलावा फ्रूट चाट तो ये है पूरा रमज़ान ही बनती रहेगी। ये प्लेट्स वगैरह मैंने पहले ही वॉश करके ड्राई करके रख दी हैं, ताकि जैसे ही मैंने इनको वॉश किया तो मैंने टेबल पे ही रख दी। तो फ्रूट चाट जो है वो भी रेडी हो गई है। जैसे-जैसे चीज़ें रेडी होगी मैं उनको साथ-साथ टेबल पे रखती जाऊँगी, क्योंकि एंड पे ये होता है ना फिर टाइम बहुत ज़्यादा कम रह जाता है, और वैसे भी अब इफ्तार का टाइम जल्दी है, क्योंकि जैसे ही बच्चों को स्कूल से पिक करके लाते हैं 4 ओ क्लॉक तो उस टाइम हो जाते हैं। फिर उसके बाद आपके पास सिर्फ़ इफ्तारी के लिए ही टाइम रह जाता है। दरमियान में नमाज़ पढ़ो और बस इफ्तार रेडी करो तो ठीक है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज पहला रोज़ा था, बच्चों के रोज़े थे, उनको खुश करने के लिए सारा। तो आगे भी ये है अल्हम्दुलिल्लाह इफ्तार तो बनेगा, ये नहीं कि नहीं बनेगा, लेकिन मैंने बस 1-2 चीज़ें इनकी पसंद की बनानी करनी है, जो ये है कि ईज़िली बन सके। तो बाकी ये है कि साथ-साथ सारा काम होता रहेगा, जो अल्हम्दुलिल्लाह करेंगे आपको साथ-साथ मैं दिखाती रहूँगी। दही भल्ले ये इसको मैंने रैप करके टेबल पे रख दिया है, तो फ्रूट चाट ज़रा पहले से बना ले तो ये मज़े की हो जाती है। और पास में अब मैं ये है कि चिकन को भी रख दूँगी, और राइस का ये है कि मैं मसाला रेडी कर दूँगी, लेकिन एंड टाइम पे फिर मैं राइस बनाऊँगी, क्योंकि ये ठंडे हो जाते हैं। तो इस तरह से आपने ये है कि इसको जो इसका मसाला बचे ना वो भी आपने ऊपर ही लगा देना है, वेस्ट नहीं करना। इससे ये है कि टेस्ट भी अच्छा आता है, और अगर आप चाहें तो इसके ऊपर फिर ऑयल की स्प्रे भी कर सकते हैं, ताकि इसके ऊपर अच्छी सी शाइनिंग आए। लेकिन मैं ऑयल से ये है कि जिधर अवॉइड करना हो वो करती हूँ, यूज़ तो करती हूँ, लेकिन जिधर देखो ना कि इधर गुज़ारा हो सकता है, उधर फिर मैं ये है कि ऑयल नहीं लगाती। तो उसके बाद ये है कि राइस मैं बिल्कुल साथ सिंपल से बनाऊँगी, कोई इसमें मैंने ज़्यादा चीज़ें नहीं, लेकिन ये सिंपल भी बहुत मज़े के बनते हैं। और पास में मैंने ये दही भल्ले भी रेडी कर लिए। थोड़ा-सा ये बर्तन मैंने जब इसमें चीज़ें डाली तो मुझे छोटा लगा है, लेकिन फिर ये है कि मैंने इसमें असेंबल कर दिए थे, तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं यही रखते हैं। तो पास में ये भी रेडी हो गए, बच्चे भी स्कूल से आ गए। आज अरहम अभी छोटा है, आज उसका भी रोज़ा था, तो जब स्कूल से आया तो इतना वो मुझे लग रहा था कि इसको रोज़ा लगा हुआ है, लेकिन वो कह रहा था नहीं मैं ठीक हूँ, तो उसके लिए बड़ा मुश्किल सा रोज़ा था। तो फिर मैंने उससे पूछा अरहम आप क्या खाओगे? उसने बोला मैंने रोल खाने हैं। वैसे तो मैंने रोल नहीं बनाने थे, क्योंकि मुझे पता है बाद में चीज़ें बच जाती हैं जो कि दूसरे दिन हम यूज़ तो कर लेते हैं, लेकिन ये होता है कि फिर खुशी से वो चीज़ें खाने नहीं होती। और सम टाइम ऐसे भी होता है आपका काम जब जल्दी में कर रहे होते हैं ना, तो काम काफ़ी बढ़ जाता है।
बस बिल्कुल अब ये है कि रोज़ा इफ्तार होने लगा है, बिल्कुल टाइम हो गया है, जल्दी-जल्दी का टाइम है। तो मैंने इशाल को लगाया साथ में टेबल सेट करने के लिए। मैंने बोला इसको कि आप Your चीज़ें रायता नहीं सेट करो बनाना? और मैं ये है हाँ? कि चीज़ें डालती हूँ ताकि हम पास में दुआ कर सकें टाइम से। तो बस अभी टेबल लगाएँगे, इफ्तार करेंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, एक रोज़ा कितनी स्पीड से गुज़र गया और आज दूसरा रोज़ा भी इफ्तार करना है। बस This is किसी भी चीज़ yogurt का rice. इंतज़ार होता है और फिर वो कितनी Mama made जल्दी से गुज़र different. जाती है। चिकन भी रेडी हो गया है, चिकन को भी साथ डाल लूँगी। तो इसके बाद ये है कि काफ़ी ज़्यादा इफ्तारी बच गई, लगता है ऐसे ही है लेकिन बाद में तो अब रेडी है अल्हम्दुलिल्लाह। رمضان أهلا مرحبا رمضان الذكر فيك يطيب والقرآن رمضان أهلا مرحبا رمضان الذكر فيك يطيب والقرآن लाओ मैं डाल दूँ। अहमद अफ्तार के बाद मेरी ये रूटीन होती है कि खाना मैं टेबल पे ही रहने देती हूँ, कवर कर देती हूँ और बाकी बर्तन मैं उठा देती हूँ क्योंकि तरावी पे सब ने जाना होता है और तरावी से आने के बाद अगर किसी ने कोई खाने वाली चीज़ खानी हो तो फिर वो खा लेता है और उसके बाद फिर मैं फूड को लेफ्ट ओवर को फ्रिज में रख देती हूँ। हम फूड को वेस्ट नहीं करते, हम नेक्स्ट डे भी यूज़ कर लेते हैं लेकिन जितना ताज़ा बने रमज़ान में उतना ही अच्छा रहता है। लेकिन ये होता है कि रमज़ान में अल्लाह की बरकत ही इतनी होती है, थोड़ी-सी फूड में भी ये है कि बरकत हो जाती है और चीज़ें बहुत ज़्यादा बच जाती हैं। डिशवॉशर को मैंने पास में ऑन किया, घर को क्लीन किया ताकि सहरी में दोबारा हम अपने घर को गंदा कर सकें और उसके बाद थोड़ा-सा टाइम है और मैं बैठूँगी थोड़ी देर के लिए, इसके बाद मैं अपना कुरान और अज़कार करूँगी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, इस बाबरकत महीने के सदक़े में जो कोई भी किसी भी परेशानी में मुब्तला है, अल्लाह ताला उसकी परेशानियों को दूर करे। मुझे दीजिए इजाज़त, आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।